तीसरा है वायरल भी फैला हुआ है कोविड भी फैला हुआ है कोरोना भी उसकी फॉर्म चेंज होती जा रही है ये जो लोग खांसिया जिनकी ठीक नहीं हो रही और ये पसलियों में बहुत दर्द होती है इन जगहों में बहुत दर्द होती है बलगम निकल के ही नहीं दे रही वो नेबलाइजेशन में भी आप लोग जितने जनरल लोग यूज कर रहे हो नैबलाइजेशन में हाइपोटोनिक सेलाइन डाल हाइपरटोनिक सेन ना महंगा कर दो यार एनी की बोतल डेढ़ सौ की तो वो डाल लिया करें उससे बलगम आराम से निकल आएगी ठीक है बलगम इंड्यूस करना हम उसे कहते हैं और जिन लोगों को वेंटोलिन की वजह से जरा धड़कन तेज हो जाती है उन्हें वेंटोलिन जरा कम डाल लें और सेलाइन ज़्यादा डाल लें जहाँ हाइपरटोनिक सेलाइन अवेलेबल नहीं वो सेलाइन ही ज्यादा डाल लें ठीक है तो अगर सेलाइन हाइपरटोनिक सेलाइन वाले महंगा किया तो मैं लोगों को बता दूंगा कुछ भी नहीं पानी च नमक पाना है घोल लेना तो नमक वाला पानी ही गा ठीक है फार्मूला बाज देख लें कितना तो उसकी नमक वाला पानी में आबलाइजेशन कर दो अगर तो इसलिए महंगा ना करना तो वो नेबलाइज़ कर दें कहवे साथ लें या जो भी हर्बल टीज़ आप लेते हैं पहले भी मैं कोविड के डेज में बताता रहा हूँ वो लेते रहें और ठंडे पानी ठंडी चीज़ों से गुरेज करें ठंड में ना निकले नीचे वार्मर पहने अब मौसम एकदम से चेंज हो रहा है चेहरे पे मास्क वैसे यूज़ करें हमारे ये जो पोल्यूशन कह लें स्मोक कह लें उसकी वजह से इरिटेशन है और बहुत ज़्यादा लोगों को उसमें जो है वो कह लें कि जिसम के अंदर या फेफड़े या सांस की नालियों में रिएक्शन पैदा जो होता है एस्थमा लाइक सिचुएशन हो जाती है बात बढ़ती जाती है ऊपर से आप एंटी एलर्जिक खा लेते हैं उससे बलगम जम जाती है वो निकलती नहीं आप के लिए जाब बन जाता है वो डस्ट अंदर जाई जा रही होती है तो हाइड्रेशन ठीक रखें फॉर्म फ्लू लें ठीक है स्टीम ले लें साथ नमक और लौंग डाल के वो लें और ये हाइपोटोनिक से नहीं तो फिर नेबलाइजेशन में यूज़ करें जो डॉक्टर्स या दूसरे कर रहे हैं वो साथ करें बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा बुजुर्गान दवाएं देंगे आप लोगों को वो इनडायरेक्ट मेरे तक पहुँच ही जाएगी चाहे ना भी पता हो कि ये मैंने बताया ठीक है